गुड मॉर्निंग, हेलो एवरीवन। ये देखिए आज सुबह यहाँ पे पूरी रात स्नो होती रही है और वी आर राइट हियर इन न्यू जर्सी यूएसए। और आज यहाँ पे पूरा दिन स्नो स्टार्ट रहेगी। अभी आप देखें स्नो ऑलरेडी शुरू हो चुकी है एक दफ़ा फिर। और वी हैव टू गो टू द वर्क इन दिस वेदर ऑल्सो, सो आई एम जस्ट गोइंग टू क्लीन माई कार। बाकी रोड्स तो मेन रोड तो ये क्लियर ही होती हैं, लेकिन स्टिल यू हैव टू क्लीन अप एवरीथिंग लाइक योर ये आपका ड्राइवे है, यू हैव टू क्लीन दिस ड्राइवे। ये हमारे नेबर जो सामने हैं अपना ड्राइवे साफ़ कर रहे हैं बिकॉज एवरीबडी हैज़ टू गो टू द वर्क। आज बच्चों की स्कूल की छुट्टी है इसलिए यहाँ पे स्कूल बसेस वगैरह नहीं है। ये अनदर हमारे नेबर जो हैं वो भी क्लीन कर रही हैं तो शी हैज़ टू गो वर्क। अमेरिका में 3 things you know: weather, work and women. So this is the part of the weather right now. Let's go and we can clean our car. You have to be careful when you walk in this kind of weather because you know अभी तो ये सॉफ्ट है, लेकिन जैसे जैसे ठंड होती जाएगी ये सख्त होती जाएगी बिकॉज द टेम्परेचर इज़ सो लो। सो दिस इज़ माई कार। लेट मी गो टेक यू टू द स्ट्रीट हाउ इट लुक्स। ये देखिए यहाँ पे हाईवे के साथ ही है बिल्कुल, और यहाँ रोड तो क्लियर है, जो मेन रोड है। Very busy street. Everybody's working. यहाँ पे डेली रूटीन लाइफ ऐसे ही है। यू जस्ट हैव टू वेक अप इन द मॉर्निंग, यू हैव टू गो टू द वर्क, और वर्क के बगैर आप यहाँ रह भी नहीं सकते। अगेन द वेदर इज़ सो ब्यूटीफुल। ये रात को थोड़ी स्नो शुरू हुई थी लेकिन आज पूरा दिन पड़ेगी। और देखिए ट्री कैसे कवर है स्नो के साथ। This is the house I'm living right now, and this is my car. Let's clean up my car. So freezing, man. अभी देखें बहुत सॉफ्ट है, लेकिन अगर इसको साफ़ ना किया आपने राइट अवे तो ये ना टेम्परेचर की वजह से हार्ड हो जाएगी और फिर इसको साफ़ करना ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। सो यू हैव टू बी केयरफुल, यू नीड टू क्लीन राइट वे, यू नो। पर अगेन यू नेवर नो कि स्नो जो है कितने इंचेस पड़ेगी। सो oh, my hands are tired already. ये देखें आप बर्फ़ के पहाड़ जब ये क्लीन अप करेंगे स्ट्रीट वाले तो यहाँ बर्फ़ों के पहाड़ आपको जगह जगह पे नज़र आएंगे।
हम एक साइड पे पाइल अप कर देंगे और उसको मेल्ट होने में फिर डिपेंड करता है। अगर स्नो कंटिन्यू रहती है तो फिर काफ़ी दिन लग जाएंगे। ऐसी स्नो हमने मरी वगैरह में देखी हुई है, जो एक बहुत ही खूबसूरत सैनिक व्यू होता है। तब इसको साफ करना है। अभी गुड थिंग इज़ कि इतनी स्नो स्ट्रीट साफ़ कर गई हैं, वरना इसको सड़क पे भी आपको डिग इन करके निकालना पड़ता है। पूरी तरह से आपको ये भी क्लियर अप करना है ताकि आपको ड्राइव करते हुए प्रॉब्लम ना हो। और बैक व्यू मिरर, साइड व्यू मिरर क्लियर होने चाहिए। इस वेरी गुड, अदरवाइज ड्राइविंग आपको पता है, यू हैव टू बी केयरफुल ऑल द टाइम। इसकी पूरी छत भरी हुई है, वरना सड़क पर ड्राइव करते हुए ये आपको सामने उड़ेगी। फिर पूरी ये सड़क इसकी छत से भरी हुई है। आई थिंक बाय द टाइम हम ये इसको साफ़ करने गाड़ी को स्टार्ट भी करते हैं ताकि इसके अपने हीट ऑन करनी है। Let's clean up. इसको थोड़ा सा वाइपर से भी क्लीन कर सकते हैं क्योंकि अभी सॉफ्ट नहीं है। So let's go outside again. So freezing. Still इतनी बर्फ़ है, इसको जल्दी जल्दी अपने टाइम का भी ख्याल रखना है। लेकिन इस तरह के वेदर में जब ये सिचुएशन हो तो यू डोंट हैव टू रश, इट्स ऑलवेज डेंजरस। और सबको पता होता है कि weather condition है, so they don't tell you anything like you are late. Okay, still ये अभी बिल्कुल सॉफ्ट है, रुई की तरह है बिल्कुल। जैसे जैसे टेम्परेचर चलता जाएगा उससे हमें सख्त होती जाएगा। काफ़ी बिल साफ तो कर ली है, ठंडी बहुत है।
अभी इसे मैं वाइपर से क्लीन अप भी कर सकती हूँ क्योंकि इतना सख्त नहीं है। अंदर बैठेंगे तो फिर इसे कर लेंगे। यहाँ पे कई स्टेट्स हैं जहाँ पे तो कितने कितने फीट पड़ती है, यहाँ पे तो फिर भी इतनी सम इंचज़ पड़ी है। ये ऊपर से गिर गई। मैं अपनी लाइट से भी हेडलाइट ऐप माई हैंड्स आर सो फ्रीज। इसको भी मैं थोड़ा गर्म आने दूँगी गाड़ी को, वार्म हो हीट अप हो जाए, स्टार्ट ड्राइविंग। इस समय वेदर में आपको इस तरह के स्नो बूट पहनने पड़ते हैं उसी, अदरवाइज आपके पैरों का अलग ही ऑफिस है। ओह माय गुडनेस, स्टिल देखें स्नो ऑलरेडी गिर रही है। जब मुझे पता है जब वापस मैंने आना है तो इट्स गोना बी मोर डिफिकल्ट। आई एम गोना शो यू आफ्टर व्हेन आई कम बैक होम आफ्टर दिस स्नो। अभी यहाँ पे सुबह के 8 बजे, January 16, 8 o'clock. This is the house I'm living, and this is the street which is full of snow. So till then I'm going to take you to on the highway. Let's see how the highway works.